नमस्कार मित्रों। आजकल के समय में एक बहुत बड़े समस्या से हमारा देश जूझ रहा है। इस समय जो सबसे ज़्यादा बीमारी देखने को मिल रहा है वो है खांसी, और यह खांसी लंबे दिनों तक रह रही है। ये बहुत बड़ी समस्या के रूप में आज के समय में हमारे देश में उत्पन्न हो गया है। स्थिति अभी ये आ रही है कि क्वारंटाइन तक करने का विचार अभी चल रहा है। वैसी स्थिति में हमारे जो भारत सरकार का ICMR है, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, इसके लिए इन्फ्लुएंजा का सब वेरिएंट को जिम्मेदार माना है। और ICMR का जो लेबोरेटरी नेटवर्क के माध्यम से इस वायरस पर वो गहरा नज़र भी रखे हुए है। इसी बीच हम लोग का जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन IMA है, उसने डॉक्टरों से ये निवेदन किया है कि लाक्षणिक लक्षण के आधार पर ही दवा चलाने का कार्य करें। एंटीबायोटिक का उपयोग कम करने का उसने निवेदन भी किया है, क्योंकि एंटीबायोटिक पर उसके उपयोग पर विशेष ध्यान में रखा गया है और इसे कम करने का, और जो लक्षण आ रहे हैं उसके अनुसार दवा चलाने का IMA ने निर्देश दिया है। इस रोग का मुख्य लक्षण जो है, जो भी लगातार देखने को मिल रहा है, गले में खराश आ रहा है, बुखार हो जा रहा है, कपकपी आ रही है और खांसी लगातार हमेशा कई दिनों तक स्थित रह रहा है। हम लोग के शरीर में जुकाम आ रहा है, छींक, थकान आ जा रही है, मांसपेशियों एवं शरीर में जकड़न जैसा फील होता है। ये इसका लक्षण है। और इस विषय में हम लोग अगर हमारा अनुभव की बात करें तो इस बीमारी में जो रियल चिकित्सा की बात हम करते हैं तो यही है कि शरीर का इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सामयिक स्तर पर जो संतुलित आहार होना चाहिए, उस संतुलित आहार का प्रयोग करें। पुष्ट भोजन, समय के अनुसार जो भोज्य पदार्थ हैं उसका प्रयोग करना चाहिए। उचित मात्रा में जल पीने की आवश्यकता है और मर्मदाब एक्यूप्रेशर चिकित्सा का उपयोग करने का आवश्यकता है। बहुत ही फलदायी होगा। कुछ बिंदुएं अब मैं बताने जा रहा हूं, उन बिंदुओं पर दबाव दे करके हम इसका सफलतापूर्वक चिकित्सा कर पाएंगे। और उन बिंदुओं के स्थान पर हम मसाज करके भी कर सकते हैं। इसके साथ ही हम लोग काढ़ा पी करके भी अपनी इम्यूनिटी का विस्तार बढ़ाव कर सकते हैं। इसके विषय में भी मैं पहले बता चुका हूँ, वैसे फिर से मैं बता देता हूँ। काढ़ा तुलसी जी का पत्ता, जैसे 1 कप काढ़ा अगर बनाना है तो 1.5 कप पानी लेंगे और उसमें 5 पत्ता तुलसी जी का, 2 गोल मिर्च, 1 लौंग, 1 छोटी इलायची का दाना, 1 दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, ये डाल करके, और अगर स्वाद के लिए गुड़ लेना चाहें गुड़ ले सकते हैं, अन्यथा लास्ट में नमक भी डाल सकते हैं, या फिर बिना गुड़ और नमक के भी सेवन कर सकते हैं अगर संबंधित उससे कोई रोग आपको है तो उस 1.5 कप पानी में इतनी वस्तुएं डाल करके और उसको तब तक उबालना है जब तक कि वो पानी 1.5 कप से 1 कप में न बदल जाए। और जब 1 कप बदल जाए तो उसको पिएंगे। निश्चित रूप से ये जो अभी वेरिएंट आया है इसमें बहुत ही लाभ होगा। अब मैं बता रहा हूँ एक्यूप्रेशर बिंदुओं को जिस पर कि दबाव दे करके निश्चित रूप से सफलता इस पर मिलनी है। इसमें सबसे पहला बिंदु है LI4। LI4 का जो ये स्थान है, पहले मैं बिंदु भी बता दे रहा हूँ। ये माउंट बन रहा है, इस माउंट पर LI4 ये बिंदु है। पहले मैं बिंदुओं को बता देता हूँ, फिर उस पर क्या क्या करना है और कैसे करना है इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। अगला बिंदु है LI11। दोनों हाथों को मोड़ने के बाद ये जो माउंट बनता है ये माउंट LI11 है। उसके बाद इसी क्रम में अगला बिंदु LI20 के नाक के बगल में, ये इस लोकेशन पर LI20 है। अगले बिंदु के रूप में LU11, ये अंगूठा देख रहे हैं, अंगूठा के इस किनारे में ये बिंदु
11 है। CV17 ये दोनों निपल है, इन दोनों निपल के ठीक सीध में, ठीक बीचों बीच ये CV17 बिंदु है। इसके बाद CV6 यहाँ नाभि है, नाभि से 2 अंगुल नीचे CV6 बिंदु है। उसके बाद GB20 ये कान के ये पीछे ये GB20 बिंदु है, और GB21 यहाँ से इन दोनों के ठीक बीच में ये जो पॉइंट है ये GB21 है। और GB14 इस बिंदु का जिक्र मैं हमेशा करता हूँ, बहुत ही इम्पोर्टेंट बिंदु है। GB14 हुआ ये पीछे जो उभार रहता है, और उभार वो सर्वाइकल 7 हड्डी है, और उसके बाद थोरेसिक हड्डी शुरू होती है। तो सर्वाइकल 7 और थोरेसिक हड्डी के बीच में जो बिंदु है वह GB14 है। कोई भी पहचान सकते हैं, पीठ पर जो हाइट थोड़ा सा ऊंचा रहता है उसके जस्ट नीचे ये बिंदु होता है, चित्र में वैसे दिखाया जाता है। अगला बिंदु के रूप में है ST36। यह पैर में ये बिंदु होता है, घुटना में जो पटेला है, चक्री जिसको कहते हैं, उससे ठीक 4 अंगुली नीचे जो मेन हड्डी जिसको टिबिया बोन कहते हैं, उससे लैटरल 1 अंगुल बगल में ये ST36 पॉइंट है। और अगला बिंदु SP6, ये पैर का टखना अंदर की ओर, टखना से 4 अंगुली ऊपर ये SP6 है। ये बहुत ही सारे इम्पोर्टेंट बिंदुएं हैं। इन सभी बिंदुओं पर 51 बार दबाव देना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि LI4 है, तो LI4 पर अगर दबाव देना है जब, तो ये 51 बार हम लोग को यहाँ एक बार में दबाव देना है। LI11 है तो 51 बार दबाव देना है। या ये लेज़र पेन है, इसको ऐसे ऑन करते हैं और इसमें पावर बढ़ता है, और इस बढ़ते के साथ हम लोग इस पर इस प्रकार से हम लोग इस पर ट्रीटमेंट दे सकते हैं। अब LI4 है तो यहाँ ट्रीटमेंट दे सकते हैं। इसी प्रकार जितने भी बिंदु है, और ये 1 मिनट तक ये टेंस देना है इस लेज़र पेन के द्वारा। जितने भी बिंदुएं मैंने बताया, इन सभी बिंदुओं के द्वारा हम लोग ये जो अभी भीषण समस्या बनी हुई है इस समय पूरे भारतवर्ष में, खांसी, वह बिल्कुल सफलतापूर्वक ठीक किया जा सकता है। बहुत ही फ़ायदा होगा। मैं तो ICMR, भारत सरकार का भारतीय अनुसंधान चिकित्सा अनुसंधान परिषद है, उससे मैं बिहार एक्यूप्रेशर योग कॉलेज पटना की ओर से ये निवेदन करता हूँ कि एक्यूप्रेशर विधा को शामिल करते हुए उसको इसकी चिकित्सा में उसका इस्तेमाल किया जाए। निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।